कफड्रिल सिर्फ एक कॉम्बिनेशन दवा जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक और विंड पाइप में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। इस दवा से बहती नाक, आंखों में पानी, गले में जलन जैसी एलर्जी के लक्षणों से राहत भी मिलती है। कफड्रिल कफ सिरप हमारी बॉडी में किस प्रकार काम करता है और इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ये सभी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और डिटेल वीडियो देखने के लिए चैनल पर जाएं।